12 अगस्त को एनटीपीसी का लेवल 5 और लेवल 2 का टाइपिंग टेस्ट हुआ था, टाइपिंग एग्जाम हुआ था, जिसमें 95% बच्चों को कीबोर्ड का प्रॉब्लम आया था। बहुत सारे बच्चों को कीबोर्ड प्रॉब्लम्स आया है, जिन बच्चों का टाइपिंग प्रिपरेशन बहुत अच्छा हो चुका था, जो बच्चे 50 वर्ड पर मिनट, 45 पर वर्ड पर मिनट मार रहे थे, उनको भी प्रॉब्लम हुआ है सिर्फ कीबोर्ड के कारण। और बहुत सारे सेंटर पे मैनेजमेंट सही नहीं होने के कारण बच्चों को प्रॉब्लम हुआ। बहुत सारे सेंटर पे बच्चों को मिसगाइड किया गया और जिस कारण से बच्चों का टाइपिंग बहुत बेकार गया है, खराब गया है। कुछ ही बच्चे हैं जिनका टाइपिंग अच्छा भी गया है, बट ऐसे बच्चे जो कि डिज़र्व करते हैं, उनका प्रिपरेशन अच्छा था, उन्होंने लेवल सीबीटी 1, सीबीटी 2 पास किए और वो साई टाइपिंग में जाकर के वो डिस्क्वालीफाई हो जाएँगे और सिर्फ़ इसलिए डिस्क्वालीफाई हो जाएँगे कि रेलवे ने सही मैनेजमेंट नहीं किया, सही कीबोर्ड की व्यवस्था नहीं की, तो ये कहीं भी बच्चों के साथ उचित नहीं होगा। और आप सभी कैंडिडेट्स का ये अधिकार है कि आप इसके लिए माँग करें। अगर आपको लगता है कि रेलवे के कारण और आपके सेंटर के मैनेजमेंट के कारण या फिर कीबोर्ड के प्रॉब्लम के कारण आपका रिजल्ट नहीं हो पाएगा, आपका टाइपिंग खराब हो गया है, तो आप अवश्य ही अपने आरआरबी को तथा रेलवे मंत्रालय को ट्वीट करें, मेल करें। जितना अधिक संभव हो पीएमओ ऑफिस को मेल करें, ट्वीट करें और अपने अपने आरआरबी को ट्वीट करें।